नमस्कार, आप देख रहे एनएच। उमरांगसू पुलिस स्टेशन के अंदर एक गांव है जिसका नाम है बोरोलोंगलाई। और उसी गांव में आज एक दुर्घटना हुआ है। बताया जा रहा है कि वहां एक बच्चे को गोली लगा है। हमारे संवाददाता ने तुरंत ही उस गांव का दौरा किया और पता चला कि वहां दो बच्चे आपस में खेल रहे थे, तभी ये फायरिंग हुआ है। बताया जा रहा है कि पड़ोस का एक बच्चा इसी घर में आया था और वहां पे वो लोग खेल रहे थे, तभी उन्हें वहां पे एक हैंडमेड बंदूक दिखा है, जिसे हम यहाँ गाजा बंदूक के नाम से जानते हैं। और जब दोनों बच्चे खेल रहे थे तो अचानक से उस बंदूक से फायरिंग हो गया है और उसी के चलते जो बच्चा था उसके सर के पास काफी ज्यादा चोट लगा है। और तुरंत ही उस बच्चे को वहाँ उमरांगसू के हॉस्पिटल में ले जाया गया है, लेकिन उसके बाद उस बच्चे को आगे होजाई का हम हॉस्पिटल में रेफर कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि वो बच्चा सीरियस कंडीशन में वहां से ले जाया गया है। अब जैसे ही इसकी खबर पुलिस को लगा, पुलिस तुरंत ही उस घर में पहुंचा और उसके बाद वहां जो बंदूक जिससे फायरिंग हुआ था उस बंदूक को पुलिस ने जब्त कर लिया है। हमने उस बच्चे से बात किया है, आपको सुनाते हैं कि इस घटना के बारे में उस बच्चे का क्या कहना है। 11 साल। क्या नाम है? क्या हुआ था भाई? बोलो। हमें खेल रहा था, हमारा दोस्त बोला बंदूक दिखा, बोला हम दिखाए, उस टाइम में हम रहा गलती से। थोड़ा जोर से बोलो। हाँ, तो कौन कौन खेल रहा था? हाँ? कौन कौन था? हम लोग 3 जन था, एक ठो बच्चा था और हम लोग 3 जन था। वो ठो से बोला कि दिखाओ ना बंदूक कैसा है, बोला हम दिखाया। किसका बंदूक था जो? बाबा का। बाबा का नाम क्या है? बांगहन रोपी। हाँ, बांगहन रोपी। कहाँ में रहता है जो जगह टू जगह टू? हाँ? ये जगह का नाम क्या है? बोरोलोंगलाई। बोरोलोंगलाई। और क्या बोलता है, एक तो आप लोग का घर में था एक घंटो? हाँ। हाँ, तो आप लोग क्या हुआ था, मतलब बोलो तो। खेल रहा था, उस टाइम में हमारा हाथ से गलती से इससे हमसे दबाई दिया, उस टाइम में लग गया। किस में लगा? किसको लगा? हमारे दोस्त को। क्या नाम है? अभी कहाँ में? हॉस्पिटल गया। हॉस्पिटल गया। हाँ।